सब्सक्राइब करें हमारे चैनल अक्षय अग्रवाल को और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको मिल सके सारे अपडेट्स और इन्फॉर्मेशन सबसे पहले। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Realme के नए स्मार्टफोन की, जो कि है Realme C1। अब कंपनी ने Realme 2 Pro अनाउंस किया था और काफी अच्छा फोन है। हमने उसकी काफी वीडियोस करी हैं, कंपैरिजन, अनबॉक्सिंग, गेमिंग कंपैरिजन और काफी कुछ और भी। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे C1, जो उनका अभी तक का सबसे अफोर्डेबल स्मार्टफोन है। और देखा जाए तो ये एक्चुअली उनका फोर्थ स्मार्टफोन है। Realme 1 आया था, फिर Realme 2 आया, फिर Realme 2 Pro आया। उसके साथ ही कंपनी ने Realme C1 भी अनाउंस किया था। तो ये है कुछ पैकेजिंग इसकी ऐसे कुछ दिखती है आपको, और काफ़ी सिमिलर है Realme की सारे डिवाइसेस की पैकेजिंग। तो काफ़ी सिमिलर पैकेजिंग रखते हैं वो अपने डिवाइसेस की। तो फटाफट से इसको अनबॉक्स करते हैं, देखते हैं क्या क्या चीज़ें आपको मिलती हैं इस रिटेल पैकेज में। और उसके बाद हम बात करेंगे इसके फीचर्स की, और साथ ही में हम फिर बात करेंगे इसके कंपैरिजन वीडियोस की भी, वो अलग से आएंगी। तो उसके लिए आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। तो जो सबसे पहली चीज़ आपको मिलती है वो मिलती है कुछ इन्फॉर्मेशन। आप Realme को इन सोशल चैनल्स पे फॉलो कर सकते हैं। और ये आपको एक छोटा सा पैकेज मिलता है जिसमें आपको सिम इजेक्टर पिन मिलती है, एक क्लियर केस मिलता है, साथ ही में कुछ इन्फॉर्मेशन गाइड और क्विक स्टार्ट गाइड्स मिलती हैं। अब ये रहा फ़ोन, ये है ब्लू वेरिएंट हमारे पास। इसको हम साइड रख देते हैं। यहाँ देख सकते हैं आपको अगेन डेडिकेटेड माइक्रो SD कार्ड स्लॉट मिलता है 2 सिम कार्ड के स्लॉट्स के साथ। तो ये एक अच्छी चीज़ है। और इसको हम खोल लेते हैं तो आपको दिखेगा ये ब्यूटीफुल Realme C1। अब देखने में एक अभी भी अच्छा लग रहा है पीछे से, इतना ज़्यादा फैंसी बैक नहीं है जितनी हमने Realme 1 या Realme 2 वाले डिवाइसेस में देखी थी, पर अभी भी ठीक है देखने में। आप देख सकते हैं बैक थोड़ी ग्लॉसी फिनिश के साथ है। ये ग्लास कंस्ट्रक्शन नहीं है, इसके बारे में हम अभी और डिटेल में बात करेंगे। पहले चेक कर लेते हैं बाकी चीज़ें। तो आपको मिलती है एक स्टैंडर्ड USB टू माइक्रो USB केबल, और फाइनली एक चार्जिंग अडेप्टर जिसकी आउटपुट रेटिंग थोड़ी सी कम है, जो कि है 1 एम्प एट 5 वोल्ट्स। पर ठीक है, इस प्राइस के हिसाब से मैं ये नहीं कहूँगा कि आपको बहुत ज़्यादा फास्ट चार्जर कंपनी को देना चाहिए इस प्राइस में। और यहाँ पे अभी भी आपको हल्की सी ओप्पो की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। तो ये सारी चीज़ें तो आपको मिलती हैं अगर आप ऑर्डर करते हैं Realme का C1। ईयरफोन्स नहीं मिलेंगे आपको बॉक्स में, जो कि काफ़ी कंपनीज में आजकल एक ट्रेंड हो गया है कि आपको ईयरफोन्स नहीं देते वो अफोर्डेबल सेगमेंट डिवाइसेस में, ताकि कॉस्ट वो कम रख सके। तो फटाफट से फ़ोन को सेटअप करते हैं, फिर बात करते हैं इसके फीचर्स की। सो ये रहा Realme का नया स्मार्टफोन, जो कि है Realme C1। और पहले बात करें इसके डिस्प्ले की, तो आप देख सकते हैं आगे की साइड आपको ये 6.2 इंच का बड़ा डिस्प्ले मिलता है, जो कि एक HD+ डिस्प्ले है। अब इस प्राइस पॉइंट में मैं फुल HD डिस्प्ले की डिमांड नहीं कर सकता। 7000 के अंदर एक काफ़ी बड़ा डिस्प्ले दे दिया कंपनी ने, ये एक अच्छी चीज़ है। अब इस डिस्प्ले में आपको डिसेंट व्यूइंग एंगल्स मिलते हैं। काफ़ी ज़्यादा ब्राइट नहीं है ये डिस्प्ले, थोड़ा सा और ब्राइट हो सकता था, पर सेम टाइम पे प्राइस पॉइंट देखूं तो उस हिसाब से मुझे एज सच कोई कंप्लेंट नहीं है। टच रिस्पॉन्स अच्छा है इस डिस्प्ले का, और आप इस पे वीडियोस, मूवीज एक्सेट्रा आराम से कंज्यूम कर पाएंगे। तो मल्टीमीडिया के हिसाब से ये एक बड़ा डिस्प्ले अच्छा है। गेमिंग के हिसाब से भी अगर आप एंट्री लेवल गेम्स खेलते हैं तो एक बड़ा डिस्प्ले है, तो ज़्यादा स्क्रीन साइज आपको बड़ा यहाँ पे मिलता है। अभी एक नॉच डिस्प्ले है, तो कुछ लोगों को शायद नॉच पसंद आए, कुछ को शायद ना पसंद आए। तो डिपेंडिंग अपॉन यूज़र टू यूज़र आपको ये शायद डिस्प्ले पसंद आ जाए। अब डिस्प्ले के बाद अगर हम बात करें डिज़ाइन की, तो आपको राइट साइड पे आप देख सकते हैं वॉल्यूम रॉकर और सिम कार्ड ट्रे मिलती है, जिसमें आप 2 सिम कार्ड और एक माइक्रो SD कार्ड एक साथ यूज़ कर सकते हैं। नीचे की साइड माइक्रो USB पोर्ट मिलता है, साथ में 3.5 mm ऑडियो जैक मिलता है और स्पीकर आउटलेट। राइट साइड पे आपका पावर बटन है। पीछे की साइड चले तो आपको ये मिलती है ग्लॉसी फिनिश, जो कि ग्लास जैसी कंस्ट्रक्शन ज़रूर लगती है हल्की हल्की सी, पर ये एक्चुअली पॉलीकार्बोनेट ही है, यानी कि प्लास्टिक। और आपको डुअल कैमरा मिलते हैं पीछे। अब आपके फिंगरप्रिंट्स तो ट्रैक करते ही हैं, पर ये पॉलीकार्बोनेट होने के कारण और क्योंकि ग्लॉसी भी है, स्क्रैचेस इस पर काफ़ी जल्दी पड़ जाएंगे एज कम्पेयर टू अ ग्लास कंस्ट्रक्शन या नॉर्मल प्लास्टिक बॉडीज़। तो हम एडवाइस तो यही करेंगे, जो केस आपको मिलता है अगर आप फ़ोन खरीदते हैं तो उसको साथ में यूज़ करें, या कोई और केस फ़ोन के साथ यूज़ करें, ताकि आपका डिवाइस जल्दी स्क्रैच ना हो। अब वापस आते हैं और बात करते हैं इसके हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर की। तो कंपनी ने दिया है आपको यहाँ पे स्नैपड्रैगन 450 का प्रोसेसर, और ये स्कोर करता है लगभग 73,000 यानी कि 73,000 Antutu बेंचमार्क में, जो कि एक सही स्कोर है 7,000 रुपये के डिवाइस के लिए। क्योंकि कुछ डिवाइसेज जो 10 से 12,000 के भी है, वो भी लगभग 70 से 80,000 स्कोर करते हैं Antutu बेंचमार्क में। एक चीज़ यहाँ पे है कि आपको 2 GB रैम मिलती है, 3 GB होती तो थोड़ा बेटर रहता। स्टोरेज भी आपको 16 GB मिलती है। अगेन पर 7,000 में मैं हर चीज़ डिमांड नहीं कर सकता कंपनी से। एंड्रॉइड 8.1 मिलता है आपको स्टोरेज के लिए, तो कंपनी ने डेडिकेटेड माइक्रो SD कार्ड स्लॉट दिया है, तो वो एक अच्छी चीज़ है। सेंसर्स पे आए तो सेंसर्स में भी आपको सारे मेजर सेंसर्स यहाँ पे कंपनी ने दिए हैं, चाहे वो स्टेप काउंटर हो, स्टेप डिटेक्टर हो,
जायरोस्कोप हो, जियोमैग्नेटिक रोटेशन वेक्टर हो, उसके बाद एक्सेलरेशन सेंसर हो या कोई और सेंसर हो जो आपको यूजुअली फ़ोन में चाहिए होते हैं। मल्टीटास्किंग में डिसेंट या एवरेज मल्टीटास्किंग कर लेगा। 2 GB की वजह से थोड़ा सा लिमिटेशन यहाँ पे आपके पास आ जाती है कि आप हाई एंड एप्लीकेशंस या गेमिंग एप्लीकेशन एक साथ मल्टीटास्क नहीं कर पाएंगे। 2 GB काफ़ी लिमिटेड हो जाती है, तो बेसिक एप्लीकेशंस आप इस पर रन कर पाएंगे बिना किसी दिक्कत के। गेम्स में भी आप एंट्री लेवल गेम सबवे सर्फर, टेम्पल रन जैसे तो चला लेंगे। हाई एंड जब पबजी और मोबाइल या एसफॉल 9 की बारी आती है तो लोडिंग टाइम थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा और साथ ही में थोड़ा लैग करेंगे वो गेम्स पक्का, पर हम उसकी टेस्टिंग करेंगे डिटेल्ड रिव्यू में। अब आ जाते हैं इसके कैमरा पे, जो आपको देता है 5 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा, 13+2 मेगापिक्सल का बैक कैमरा और कुछ ऐसा सा इंटरफेस है यहाँ पे। अब आपको बैक कैमरा में तो पोर्ट्रेट मिलता ही है क्योंकि यहाँ पे आपको डेप्थ सेंसर मिलता है, पर फ्रंट में भी कंपनी ने आपको यहाँ पे देख सकते हैं आप ब्लर ऑप्शन दिया है। तो ये कुछ सैम्पल इमेजेस हैं जो हमने इस डिवाइस के फ्रंट और बैक कैमरा से कैप्चर करी हैं। अब सेल्फी में आप देख सकते हैं सिंगल कैमरा है तो एज डिटेक्शन इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है, पर फिर भी ठीक है। ये 5 मेगापिक्सल और 7,000 रुपये में बुरी नहीं है सेल्फी, आप देख सकते हैं। कुछ और सेल्फीज इसमें एज डिटेक्शन थोड़ी ज़्यादा बेटर है, पर अगेन यहाँ पे थोड़ा सा कम ब्लर हुआ है, तो काफ़ी ठीक वर्क कर रहा है 5 मेगापिक्सल और 7,000 के हिसाब से। बट सडनली थोड़ा बेटर हो सकता था। सेल्फी कैमरा 6-7 हज़ार में हमने और डिवाइसेस देखे जो सेल्फी में थोड़ा आपको बेटर एक्सपीरियंस दे देते हैं। बैक कैमरा पे है तो बैक कैमरा में जो पोर्ट्रेट मोड या ब्लर मोड है आपका, बुके शॉट जो है वो ठीक काम करता है। कभी कभार एज डिटेक्शन में गड़बड़ कर देता है, जैसे कि फ्रंट में यहाँ पे येलो वाला एरिया पोर्शन ब्लर हो गया, जबकि बैकग्राउंड ये वाले फ्लावर्स थोड़े क्लियर दिख रहे हैं, तो थोड़ा सा बेटर हो सकता था। पर नॉर्मल इमेजेस अच्छी हैं इसकी, आप जैसे कि जूम इन कर सकते हैं। एक सेकेंड। अब इतना जूम इन करने के बाद भी अगर आप इस पर टेक्स्ट पढ़ पा रहे हैं तो आप खुद सोचिए कि कैमरा कितनी ज़्यादा डिटेल्स कैप्चर कर सकता है। वो छोटा सा येलो पोर्शन है पर उस पर आप जूम इन करके डिटेल्स पढ़ सकते हैं। तो बैक कैमरा अच्छा परफॉर्म कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है बैक कैमरा में। पोर्ट्रेट मोड थोड़ा सा बेटर हो सकता था बैक कैमरा में। इसके बाद आपको मिलता है फेस अनलॉक, जो कि सही वर्क करता है। जैसे कि आप देख सकते हैं मैं कैमरा के पीछे हूँ, फिर भी आप कितना फटाफट अनलॉक कर देता है डिवाइस को। 4230 mAh की बैटरी मिलती है जो 1 दिन का बैटरी बैकअप दे देगी। फिंगरप्रिंट सेंसर आपको यहाँ पे नहीं मिलता। तो इस वीडियो में इतना ही। ये फटाफट अनबॉक्सिंग और फर्स्ट लुक था Realme C1 के बारे में। इसको हम कंपेयर करेंगे, आप बताइए किस डिवाइस से आप इसका कंपैरिजन देखना चाहते हैं और वो हम जल्दी लाने की कोशिश करेंगे। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।